खांसी जुकाम या नज़ला काफ़ी लंबे समय तक अगर रहने लग जाए तो धीरे धीरे शरीर में और भी अन्य रोगों को उत्पन्न करने लग जाता है। और ऐसे में सही तरीके से रोग की जड़ को पहचान कर उपचार करना अति आवश्यक होता है। आज मेरे क्लिनिक पर रोहतक से कमला जी आई हुई हैं। इन्हें लगभग 20 साल से खांसी जुकाम का प्रॉब्लम था। जोड़ों में दर्द होता था, गैस बहुत बनती थी, इसके अलावा और भी कई दिक्कतें थी। जब इनका उपचार मेरे पास शुरू हुआ तो यह मेरे क्लिनिक पे नहीं आ पा रही थी, तो मैंने इनकी जीभ की वीडियो मंगवाई और उस वीडियो को देखकर बीमारी की जड़ को समझा और जो जो इन्होंने अपनी समस्याएं बताई थी उसके अनुसार इलेक्ट्रोहोम्योपैथी की दवाइयाँ मैंने इनको दी, दवाई कोरियर कर दी और इनको कई चीज़ों में बहुत फ़ायदा मिला। उनको क्या क्या तकलीफ थी, उनको क्या क्या फ़ायदा मिला, ये सारी बात आज हम खुद कमला जी से पूछते हैं। आपका नाम क्या है? मेरा नाम कमला है। कहाँ से आए हो आप? रोहतक से। तो आपको क्या क्या दिक्कतें रहती थी? मेरे को बहुत ज़्यादा जुकाम होता था और ये जोड़ भी दुखते थे। अच्छा, खांसी जुकाम छींक भी आया करती बहुत ज़्यादा। जुकाम वगैरह आपको कब से प्रॉब्लम थी ये? 20 साल से। अच्छा, 20 साल से जो खांसी जुकाम नज़ले की दिक्कत रहती थी, तो आपने कोई दवाई वगैरह नहीं ली इस बीच? दवाई बहुत ज़्यादा ली, लेकिन अंग्रेजी दवाई ली थी। अंग्रेजी दवाई वगैरह लेते, उससे आपको फायदा लगा था कुछ? ना, थोड़ा ठीक हो जाए फिर हो जाए बाद में। अच्छा, तो मेरे बारे में आपको किसने बताया था? मेरे भाई ने बताया था। अच्छा अच्छा। डॉक्टर शौक ने मेरी जीभ देखी, उसकी वीडियो मंगाई, उसके बाद इलाज कराया, लेकिन मेरे को बहुत परेशानी था। लगभग आपको दवाई लेते हुए 3 महीने हो चुके हैं। हाँ। तो अभी आपकी खांसी जुकाम वगैरह में क्या क्या फर्क है? एक तो छींक बहुत कम आ रही है। अच्छा। और मेरे शरीर में भी काफ़ी फर्क से, पहले से कमजोरी ज़्यादा थी, अब इतनी कमजोरी नहीं है। कमजोरी वगैरह में तो मेरे पास जो लिखा हुआ आपको गैस की दिक्कत भी बहुत रहती थी। हाँ, उसमें भी आराम है। गैस वगैरह में भी आराम आ गया आपको ना? हाँ, बाथरूम में भी दिक्कत है, उसमें भी आराम अच्छा, है। बाथरूम में हाँ, जैसे रुक रुक के आता था आपको, हाँ, ये वो भी आराम है थोड़ा, उसमें भी आराम आ चुका है। दोस्तों, कमला जी ने आप लोगों के साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर किया। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो तरह तरह के रोग से परेशान हैं। कारण सिर्फ एक है, हर व्यक्ति बीमारी का इलाज करवा रहा है, बीमारी की जड़ का नहीं। और जब बीमारी की जड़ को जड़ से ठीक किया जाए तो किसी भी प्रकार के रोग का उपचार होना संभव हो सकता है। अगर आपकी जानकारी में कोई भी व्यक्ति किसी भी तरह के रोग से परेशान है और वह अपनी बीमारी को जड़ से ठीक कराना चाहता है, तो मुझे एक बार फ़ोन करके सही जानकारी ले लें और जीभ की वीडियो मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। इस वीडियो को जन कल्याण हेतु अधिक से अधिक लोगों तक शेयर ज़रूर करें। इन्हीं सब शुभकामनाओं के साथ आप सबका दिन शुभ हो। धन्यवाद।